बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ जी आप सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे जी। और ये मेरा लसानी चूज़ा है, ये देखें माशाल्लाह, इसका शौक़ करें आप। काफ़ी देर बाद यानी कि 2 से 3 हफ़्तों बाद मैं वीडियो लगा रहा हूँ। और एक ये उसका सगा भाई है जी, दोनों का माँ बाप सेम एक ही है। देखें माशाल्लाह, ये लाल बन रहा है और पीली नोक नली में है, और इसका फेस जो है वो ब्लैक नोक नली में है और इसकी वाइट नलियाँ हैं। ये माशाल्लाह बहुत हसीन बनेगा जी। तो दोस्तों वीडियो नहीं था लगा रहा मैं, 2 वीक बाद जो है ना, 2 हफ़्तों बाद मैं आज वीडियो लगा रहा हूँ। तो चलें मैं आपको शो करवाता हूँ कि मेरे परिंदों की क्या कंडीशन है जी, कहाँ तक पहुँचे हैं। ये शेरू है जी, दाना डाला है मैंने शेरू को, और शेरू फुल क्रीज़ में है इस वक्त। और ईवीएन मैं आज भी गया था अपनी मेडिसिन लेने, ईवीएन मैं लाना भूल गया हूँ। इंशाल्लाह इसे साथ साथ ईवीएन भी दे रहे हैं, साथ इसे मैं B12 यानी कि नैरोबियन का इंजेक्शन भी लगा रहा हूँ। ये देखिए बहुत ज़्यादा क्रीज़ में है, गर्दन भी और वैसे भी गर्दन से लेकर दुम तक क्रीज़ में है जी। और दोस्तों ये सारे केजेस जो फालतू थे वो बाहर लगाए हुए हैं मैंने। और ये जो यहाँ पर ग्रीन केज मेरा बना हुआ था जिसमें मेरा जोड़ा था, ये इसमें जो शेरू का बेटा और एक बेटी लगाई हुई थी, वो भी मैंने जोड़ा जो है वो अलहदा कर दिया। और दोस्तों ये देखें, ये अंदर मैंने केजेस तैयार किए हैं, इनको अभी मैंने हाफ़ नहीं कर पाया, लेकिन ये जो हैं ये मैंने हाफ़ कर दिए हुए हैं। और वो डायमंड उसमें है जी। और ऊपर भी ये 2 केज मैंने तैयार करके ये सेटिंग कर दी है, नीचे ईंटें लगा के इसमें मिट्टी डाल दूँगा मैं, और यहाँ पर ये केज 2 आ जाएंगे। तो दोस्तों ये मैंने सेटिंग की है थोड़ी सी, ठीक है जी। और यहाँ पर मेरी मुर्गियाँ जो है ना वो काफ़ी ज़्यादा हीट पे आने वाली हैं इंशाल्लाह ताला। आ भी गई चुकी हैं, लेकिन अभी मेरे मुर्गे तैयार नहीं हैं। जो मेरा स्लेटा मुर्गा था वो काशी भाई ले गए हैं, और इसी तरह साथ जो मेरा दूसरा मुर्गा था वो भी ब्लैक शेरू का बच्चा, वो भी काशी भाई ले गए हैं। ये देखें दोस्तों, ये थोड़ा सा है बीमार था, लेकिन अब ठीक है, लेकिन बेहतर है काफ़ी। राइजोमाइसिन का इंजेक्शन का मैं कर रहा हूँ, और साथ जो मैं दे रहा हूँ जी, ये देख लें आप, साइमोस्ट्रेस। मैं ये ज़्यादा से ज़्यादा पानी में डाल के इनको डेली दे रहा हूँ। दूसरा जी, टाइगर को इधर मैंने बंद कर दिया हुआ है, ये अल्लाह का शुक्र है। ये देखें टाइगर इधर बंद है। पूरी कोशिश होगी कि इस दफ़ा जो है ना मैं टाइगर से ब्रीड भी लूँ। ये भी क्रीज़ में है। ये देखें इसका केज जो था वो काफ़ी बारिश की वजह से ख़राब था। अब बारिशें रुकी हैं तो काफ़ी जो है केज सूख गया, खुश्क हो गया। अभी भी बादल देख लें आप, लगे हुए हैं, हर तरफ बादल लगे हुए हैं। ये देखें दोस्तों, ये मेरे जोड़े ने एक एग ले किया, उसके बाद ये मुर्गी ने कोई एग ले नहीं किया हुआ। ये देखें आप, ये लसानी मुर्गा मैंने साथ लगाया हुआ है, और ये माशाल्लाह मुर्गी है जी। उम्मीद तो है कि ये भी एग ले करेंगे बहुत जल्द। ये लें जी, ये देखें माशाल्लाह माशाल्लाह, ये लसानी है जी मेरा, और इसी के वो बच्चे हैं आगे जो मैंने आपको 2 दिखाए हैं। ये देखें ये पोजीशन है जी इसकी, सीधी तख्ती का मुर्गा है माशाल्लाह, देख रहे हैं आप। और छोटे मोड़े में है, लेकिन इंशाल्लाह ताला इससे बच्चे बड़े मोड़े के आएंगे। और ये भी आप देखें, ये भी बहुत शानदार मुर्गी है। ये मैंने मुर्गी को बाहरी दाना डाल दिया। दोस्तों ये मेरी नीली मुर्गी है जी, इंशाल्लाह ताला ये भी बहुत जल्द हीट पे आ जाएगी। जिससे आप बच्चे ना लेना चाहें तो आप उनको जो है ना वो आप दाना कम कर दिया करें, तो वो अंडे नहीं देंगी फिर। और जिससे आप अंडे ले रही हों उनका दाना 2 टाइम सुबह शाम दाना डालें, तो इंशाल्लाह ताला वो भी जो है ना बहुत बेहतर होगा। ये चूज़े दोस्तों शेरू के चूज़े हैं, और ये जो आपके सामने जावा चूज़ा खड़ा है ये इंशाल्लाह ताला भाई ने ले लिया है। ये भी 1-2 दिन में चला जाएगा। और वो जो ऊपर वाले चूज़े हैं जी, ये भी सेल आउट हो चुके हैं, इंशाल्लाह ये भी चले जाएंगे। और अल्लाह इनके नसीबों में करे जी, जिन दोस्तों ने ये ख़रीदे हैं अल्लाह ताला उनके लिए ये चूज़े जो है उनका मुकम्मल शौक़ बने, और ये उनके लिए फ़ायदा मंद हो।
तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगी, अच्छी लगेगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो 3 बर्ड्स को सब्सक्राइब करें और वीडियो को मुकम्मल वॉच किया करें। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।